स्वागत है सभी को हमारे YouTube चैनल पर। उम्मीद है आप सब स्वस्थ होंगे। आज के वीडियो में हम यहाँ कुछ प्रभावी घरेलू उपचार शुष्क खांसी के बारे में जानेंगे। 1. शहद और नींबू। एक बड़ा चम्मच शहद में थोड़ी सी ताज़ा नींबू का रस मिलाएं और गर्म पानी में पिएं। शहद में शांतिप्रद गुण होते हैं, जबकि नींबू विटामिन सी प्रदान करता है जो प्रतिरक्षण बढ़ावा करता है। 2. अदरक की चाय। पानी में ताज़ा अदरक के टुकड़े उबालें, चायनी करें और मधु या नींबू का रस डालें। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो खांसी को कम करने और गले को शांत करने में मदद कर सकते हैं। 3. हल्दी वाला दूध। 1 कप दूध को हल्दी पाउडर के साथ गर्म करें और थोड़ी सी काली मिर्च डालें। हल्दी में एंटीमाइक्रोबियल गुण होते हैं जो खांसी के लक्षणों को राहत दे सकते हैं। 4. भाप स्नान। गर्म पानी की बाउल में कुछ बूंदे यूकलिप्टस या पुदीना के तेल डालें और भाप लें। भाप गले को नमी देने और खांसी को आसान करने में मदद कर सकता है। 5. मुलेठी की चाय। गर्म पानी में मुलेठी को भिगोकर चाय बनाएं। मुलेठी में डेमलसेंट गुण होते हैं जो गले को धारित करने और खांसी को कम करने में मदद कर सकते हैं। 6. अजवाइन और शहद। भोजन के बाद अजवाइन खाएं या गर्म पानी में डालकर पिएं। अजवाइन का अंतिम परिणाम खांसी को कम करने और गले को शांत करने में मदद कर सकता है। 7. नमक वाला पानी गरारा। गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाएं और कई बार गरारा करें। नमक वाला पानी गले की सूजन को कम करने और खांसी को कम करने में मदद कर सकता है। 8. होनी और अदरक का सिरप। होनी को ग्रेट किया हुआ अदरक के साथ उबालें ताकि यह एक सिरप जैसी घनात्मता में हो जाए। खांसी को शांत करने के लिए अनुभव बार बार लें। 9. गरम तरल जैसे वर्दी चाय, सूप और ब्रोथ। गरम तरल खाएं ताकि गला नमीदार रहे और खांसी के लक्षण को दूर कर सकें। 10. ह्यूमिडिफायर। अपने कमरे में ह्यूमिडिफायर का उपयोग करें ताकि हवा में नमी बढ़ जाए जो खांसी को राहत देने में मदद कर सकता है। ये घरेलू उपाय सामान्यतः सुरक्षित और प्रभावी होते हैं खांसी का प्रबंधन करने के लिए, लेकिन यदि आपकी खांसी 1 हफ्ते से अधिक समय तक जारी रहती है या अन्य लक्षणों के साथ होती है जैसे बुखार या सांस की समस्या, तो एक हेल्थ केयर पेशेवर से परामर्श लें। उम्मीद है आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखें कि आपको किस बीमारी के बारे में जानकारी चाहिए। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।